चालू हो गया। कौन गांव में रही था माताराम आप मन? डोंगरा में। डोंगरा, हाँ तहसील लवान। हाँ ठीक है, तहसील। का नाम है आप मन के? बेदीन भाई। बेदीन भाई। और समस्या कौन ला रही माताराम? बसंत ला। बसंत, ये बसंत है। और हाँ। उम्र एकर कतेक होवा थे? 8 साल। 8 साल। का समस्या रही से ला? पीलिया सिकलीन। पीलिया, खून के कमी सिकलीन से। और टाइफाइड। हाँ, ठीक है, हाँ, और हाँ। खांसी वगैरह भी बहुत ज्यादा रही से। सब रही सब। ठीक है, इंजेक्शन वगैरह भी बहुत एती ओती ले जाके लगवाएं, ओकर बावजूद भी कंट्रोल नहीं होत रही से। हाँ। तो ऐसे कौन से दवा जो चलाएं अभी एकर जो शरीर ला जो है बीमारी ला दूर करी से? और डब्बा वाला चलाए हैं। डब्बा वाला कौन कौन से दवा, ऐसे टाइप के ही दवा? हाँ। इम्नोडॉग और थंडर ब्लास्ट, हाँ। एसलीपीएस वेलनेस संस्था के जो प्रोडक्ट है ओला एला उपयोग एक बार कराएं। हाँ। और ओकर बाद रिजल्ट आप मन के सामने में है। कैसे लगा थे बसंत अभी है? ठीक लगा था। ठीक लगा थे ना? हाँ। पहली एकदम दिन भर पूरा शरीर सुस्त रहे ना, अभी ठीक लगा थे? हाँ। खाना वाना भी नहीं खवात रही से? अभी खाना बढ़िया खवात है? हाँ। ठीक है, तो ऐसे है। तो एकर बारे में काय बात कुछ बोलना चाहत हस माताराम? दवा बढ़िया है, कैसे लगी काय कैसे एकर बारे में कुछ दो शब्द बताते हैं? ठीक है, दवाई है चलत रही, बढ़िया है, बढ़िया हुआ। दवा भी ठीक है, और हाँ। दवा सब ला अगर ज्यादा समस्या हुआ थे तो दवा ला उपयोग कराना चाहिए हाँ सब ला। सब। हाँ।